पापा पास आओ। Oh, come. Oh, come, Anshu, come. Hi, friends, and welcome back in Nasto Saga. वहाँ कौन आ रहा है? क्या हो गया? हाँ? इधर आओ, पास आओ, पापा पास आओ। इधर आओ। Come, Ayansh. What happened? Please come. क्या हो गया? इधर आओ, क्या हो गया पापा बताओ? क्या हो गया? ये देखिए, ये इस गड्ढे के पीछे पड़ा हुआ है। इस गड्ढे को छू के इसने और बड़ा कर दिया। और हमेशा मना करते हैं कि अंश इस गड्ढे को मत छू, पर वो उसी में उंगली आके करता है। बेटा उसमें उंगली क्यों कर दो अंश? मत करो बेटा, खराब हो जाएगा। अंश मत करो, अंश मत करो बेटा, चलो। क्या हो गया बेबी को मेरे? आज जब मैं ऑफिस गया तो मुझे पता चला कि अंश को छींकें बहुत ज़्यादा आ रही हैं, कोल्ड एंड कफ हो गया इनको। फिर इनको मेडिसिन दी गई, पर अभी देख के तो लग रहा है कि थोड़ी सी राहत है आयांश को। दिन में इनको सुला दिया गया था, पर फीवर वगैरह भी नहीं है। तो आई होप सब कुछ अच्छा रहे आयांश के साथ। तो चलिए चेंज कर लेते हैं, अब फिर कंटिन्यू करते हैं। तो लाइट ना होने के हर जगह ना कालापन बहुत आ जाता है, पर इतना काला मैं हूँ नहीं जितना इस लाइट की वजह से दिखता है। मैं काफ़ी गोरा हूँ यार, मैं काफ़ी गोरा हूँ यार। तो ऐसे देखिए मेरे रोटी लेके आए, रोटी दिखाओ ऐंश बनाई। तो ये ऐंश रोटी किसने बनाई? ऐंश ऐंश ने रोटी बनाई है। तो ये मुझे ज़बरदस्ती खाने के कह रहे हैं, बट मुझे इसमें डाउट है कि रोटी बनी कैसे होगी और कैसी होगी। ऐंश बेटा तुम खा लो अपने हाथ की बनाई रोटी। देखिए अपने हाथ की बनाई हुई रोटी खुद नहीं खा रहा हूँ, मुझे खिला रहा हूँ। मम्मा तो ये देखिए, ये बच्चा इतना समझदार है, इसकी तबीयत ख़राब हुई है तो उसको पता भी है अपनी मेडिसिन कौन सी है। कौन सी मेडिसिन है तुम्हारी बताओ? ये खुद ही निकालेगा अभी। बताओ कौन सी मेडिसिन है तुम्हारी? ये तुम्हारी मेडिसिन है? अच्छा ओपन करो। यही बेटा, यही है। इधर आओ, बॉटल लेके इधर आओ, पापा पास आओ। कम अंश कम। तो अभी आयांश की जो है रनी नोज़ हो गई है आज सुबह से, और हल्का सा फीवर भी है। तो अभी हम लोग ये मेडिसिन दे रहे हैं सो दैट आयांश जो है थोड़ा जल्दी ठीक हो जाए, क्योंकि कल हमें स्कूल जाना है ओरिएंटेशन पे। मुझे ये नहीं समझ में आ रहा, अभी तक मैं दूसरों का ओरिएंटेशन कराता था, अब हम मेरा और मेरी वाइफ हम दोनों का एज अ पेरेंट ओरिएंटेशन होना है कल आयांश के स्कूल में। क्या होता है क्या ओरिएंटेशन में? तो कल ही पता चलेगा कि ओरिएंटेशन में क्या होता है। So this is our first experience which we are going to get it by tomorrow. So guys it's a 1 AM, अभी मैं अपने काम को complete करके free हुआ हूँ। So please keep watching and always love and support. Bye bye.